इलेक्शन हो रहे थे तो उस वक़्त हमने तंजीमरमान पाकिस्तान के मुख्तलिफ लोगों से रबता किया और उसमें अलहमदिल्ला मैं फ़ारूक़ भाई की क्यों इज़्ज़त करता हूँ सदीक साहब की क्यों इज़्त करता हूँ या इनके साथ जो लोग आए थे इनकी इज़्ज़ी से वजह करता हूँ कि उनका आज़ाद कश्मीर में कोई लेना देना नहीं था वो सिर्फ बरदरी के लिए हमारे पास आए उन्होंने फिर अलहमदिल्ला तीन चार टिकटों की स्ट्रगल की हम टिकट ले भी आए और जिस बंदे के लिए हम टिकट जो अवानों के नाम पर हम ले आए उसका नाम मुबशर मनिरान है और उससे पहले जिसका टिकट आया किसी को यकीन ही नहीं था कि ये टिकट आ गया वो टिकट हमारे के तहत ये जिस तरीके से भी हमने कोशिश की उसमें फ़ारूक भाई और खालिद साहब का बड़ा क्ली, रोल है बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट उनका रोल है बरअल हम जब टिकट लेके आए तो यहाँ पर हमने फिर बरदरी के लोगों के पास जाए जो मैं असल बात करना चाह रहा हूँ मैं आपको बताऊँ आम लोग हमारी दिल से इज़्ज़त करता है तो फिर हमारी तकरीबन वहाँ पे ग्यारह हज़ार वोट बैंक था जिसमें हमने अल्हम्दुलिल्लाह नौ हज़ार से ज़्यादा अपना बरादरी का वोट लिया यहाँ पे इतने वोट बैंक नहीं होता तो बाकी बरदरी ने हमें वोट नहीं दिया मैं बाकी बरदरियाँ बहुत आगे हैं वो उनके उनके जो तरीक़ाकार है वो ये है कि उन्होंने अपने लीडर बाकायदा बनाए हुए हैं और वो लीडर की मानते हैं हमारे यहाँ ये बहुत बड़ा अलमिया है कि हमारे यहाँ इसका बहुत बड़ा फगदान है हर शख्स अपने आप को हर शख्स अपने आप को लीडर कहता है और जब तक इस चीज़ की इस चीज़ को हम दूर नहीं कर पाते कि एक लीडर जब तक नहीं होगा प्रॉपर लीडर नहीं होगा हमारा आगे बढ़ना नामुमकिन है और वहाँ पर उन सब लोगों ने फिर मुबर मनिरान को अपने हल्के में लीडर माना और उसका रिजल्ट बहुत अच्छा निकला इस तरह हम आज़ाद कश्मीर में मुख्तफ जगह पर गए अभी बरनाला में एक बहुत बड़ा इशू हुआ फिर हम आपने जाके अलहमदिल्ला सारी बरदरी को हमने इकट्ठा किया एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको बरदरी को फिर एक नज़रिए के तहत एक सोच के तहत एक मिशन के तहत एक ऑब्जेक्टिव के तहत जब हमने इकट्ठा किया कि हमारे एक बच्चे का कत्ल हो गया कि अगर आज हमने अपने आप को सेव ना किया तो कल हमारे सारे बच्चे इस तरह कत्ल होते रहेंगे और अलहमदल्ला जब बराबर एक जगह पे इकट्ठी हुई आम लोगों ने हमारा वहां बीस बाईस हजार हमारा वोट बैंक है सब लोगों ने साथ दिया और उसका रिजल्ट यह निकला कि आज से चार पाँच दिन पहले जो हमारी तफ्तीशी टीम थी उन्होंने जो असल काय थे उसके मुताबिक अपनी तफ्तीश मुकम्मल करके उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके पीछे हमारा इतवा को अताब था मैं आपको बताऊँ एक एक होता है दो ग्यारह होते तीन एक सौ ग्यारह होते और किसी भी तंजीम के अंदर किसी भी तंजीम के अंदर उस वक़्त तक हम कामयाब नहीं हैं कि जब तक एक मुखलस टीम नहीं है और मुखलस टीम वही बात मैं आपको कहता हूँ कि इसमें ताती मफदात से बाल होकर अपनी फेस जो सेविंग है उसको बालाताक रखते हुए अपनी पब्लिसिटी को बाला रखते हुए मुखल सिर्फ और सिर्फ बरदरी के लिए जो लोग काम करना चाहते हैं उन वो आगे आ जाएँ और उनमें अपनी ज़िम्मेदारियाँ अगर तयन कर लें तो कोई वजह नहीं है कि हमारी बरदरी आगे ना जाए क्योंकि पाकिस्तान हमारी बरदरी का सबसे बड़ा एक ये है कि इनके अंदर पढ़े लिखे लोग भी हैं इनके अंदर हर तरह के लोग भी हैं हर तरह के कम्यूनिटी के लोग भी हैं और एक, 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 एक किस्म की पूरी हर तरह की डायमेंशन मौजूद है लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसको हम प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर पाए अगर हम उनको प्रॉपर्ली यूटिलाइज कर पाए तो कोई वजह नहीं है कि हमारा हमारी कौम भी आगे ना बढ़े इसमें मैं आपको बता दूं हमें तालीम पे काम करने की ज़रूरत है इसमें खुवान पे काम करने की ज़रूरत है फिर सबसे बढ़ के जिसमें बेवाएँ हैं यतीम हैं उनके साथ काम करने की ज़रूरत है फिर जो नेशनल के जो कौम के बड़े बड़े इशूज़ हैं उसमें अपना रोल अदा करने की ज़रूरत है ये वो सारी चीज़ें हैं जिसमें हमने हर लिहाज से आगे बढ़ना है इसको मैं आपको आपता हूँ कि तालीम इसलिए कि आ, तालीमी इंसान इन, को चेंजिंग लाती है अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी तरफ से यहाँ कश्मीर में कोशिश भी कर रहे हैं जि, जिन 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 अवान बरदरी के लोगों ने स्कूल खोले हुए हैं हम उनके पास गए हैं वो बीस फीस पच्चीस पच्चीस बच्चे अपनी बरदरी के फ्री पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं मेरे अपने आठ दस दा हजार हैं हम भी अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं लेकिन अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह तआला उसमें हमें उसका डाले जाए कि तालीम की हद तक मैं आपसे ये बात कर चुका हूँ फिर ऐसी हमारी बच्चियाँ हैं ऐसे हमारे यतीम बच्चे हैं जिन जो भाई के वाले से बड़े मुश्किल हैं उनके साथ काम करने की ज़रूरत है फिर सबसे बढ़ के हमें दीनी तलीम का बहुत बड़ा फकदान है जिस लिहाज से हम बहुत पीछे हैं उस पर काम करने की ज़रूरत है ये बहुत सारे ऐसी चीज़ें जब तक इसमें एक अच्छी टीम मुखलस टीम नहीं मिल बैठती तो हमारा आगे बढ़ना हाँ बिल्कुल नामुमकिन है और ही बात पूरे पाकिस्तान की जैसे मैं आपसे पहले बात कर चुका हूँ कि हर जगह पर ग्रुप है लेकिन ये ग्रुप क्या मक आप बैठ के अखबार में बयान दे दिया या एक ड्राइंग रूम की हद तक अपना बयान जारी कर दिया और दु, और इतने बड़े बड़े बयान तो हम अखबार में दे देते हैं मैं पहले बात कर चुका हूँ लेकिन अमली तौर पर हम कुछ नहीं पढ़ पाते और दूसरी को रिएक्शन के तौर पे वो डर जाती हैं वो ये समझती हैं कि पता नहीं मानू ने ये कर दिया वानों ने वो कर दिया और वो उठ के खड़े हो जाते हैं और बहुत कुछ कर जाते हैं लेकिन हमारा अलमिया अब बहुत बड़ा अलमिया है इसमें बस सबसे बड़ी बात कि हमें हम एक दूसरे को मानने के लिए तैयार नहीं है पता नहीं हमें बदवा है पता नहीं हमारा क्या मसला है एल आशम को जिस जगह एल आशम है उनमें उनमें मुझे हमें इतफा की कमी नज़र आई है और हमें अपने आप को बाकायदा कि हम हजरत अली की औलादें हम एक वक्त में आशमी भी हैं एक वक्त में अलवी भी हैं एक वक़त में अवान भी हैं एक वक्त में अल करश भी हैं अगर उन सब चीज़ों को मदद रखे हम चलें कि हमारे अबावा अजदाद ने किस तरीके से मेहनतें किए हैं किस तरीके से अपने नाम बनाया है, किस तरीके से उनके इकदाम है और किस किन किन इकदाम को आज याद रखा जा रहा है तो कोई वजह नहीं है और सबसे इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जिसमें मैं आपको बताऊँ हर जगह पर जाकर शोर उजागर करने की ज़रूरत है और ये आम लोगों को बताने की ज़रूरत है इसके लिए जो सबसे बड़ी क्योंकि अलहमदुल्ला जो हमें कामयाबी हासिल हुई है उस कामयाबी के पीछे हमारी वो मेहनत है हमारे वो सारा सिलसिला है कि जिसमें हमने अपने अबाव अजदाद की तारीफ को बताया और किस तरीके से लोग आगे बढ़ सकते हैं किस लोग किस तरीके से लोग अचीवमेंट हासिल कर सकते हैं यह तभी जाके मुमकिन है कि एक मुखलस टीम आ, हर जगह पर हर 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 जिला में बल्कि मैं आपको ये बताऊं कि हर वार्ड की सतह पर जब तक हमारी ये मुखलस टीम नहीं होगी अच्छी टीम नहीं होगी हम लेकिन इसमें इसको शोर डालने की ज़रूरत नहीं है अपने ग्रुप में बेशक आप चीज़ें डिस्कस करें ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात इसको खबर की जिंदत ना बनाए इसको बाकी चीज़ों की जीत ना बनाए हाँ अखबारा में उन चीज़ों की जीत जरूर बनाए जैसे फ़र्ज करते हैं किसी जगह हमारे किसी जगह ज्यादती होती है उसके लिए खड़े हो जाए उसकी आवाज़ बने किस जगह हमारी बरदरी के किसी बंदे के साथ ना इंसाफी है या किसी दूसरे का एक और बात हमने मजलूम का साथ देना है वो चाहे किसी बरदरी का भी हो इसके लिए जब आप खड़े होंगे तो अल्लाह की तुसरत भी आपको हासिल होगी इसके लिए बहुत लंबा एक बड़े प्लान है बड़ी सारी चीज़ें आप जिस वक्त आपका जो भी कन्फर्म सवाल हो उस सवाल को उसी के मुताबिक क्योंकि इस तरह के क्योंकि आपने एक सवाल किया था मैंने काफ़ी बड़े इसके लंबे उसका जवाब दे देना शुरू कर दिया है एक एक चीज़ का इन शाले से हम आपको जो हमारे तजर्बात हैं या जो हमने पच्चीस तीस सालों में सीखा है या मुख्तलिफ अदारों में काम किया है तो इन शाह हम अपनी हर तरह की कंट्रीब्यूट करने के लिए तैयार हैं और सबसे बढ़ के अपनी कम्यूनिटी के अंदर मोबिलाइजेशन उनके अंदर तहरीक पैदा करने की ज़रूरत है कि हम में हमें इतवा एत की बहुत बड़ी कमी है उसको दूर करने की ज़रूरत है और फिर पहले बता चुका हूँ आम लोगों की सतह पर जब आप जाएंगे आपको बहुत बड़ी इज्जत ही मिलेगी और लोग आपके साथ चलेंगे भी लेकिन ऐसे होता है कि जिस जगह हमारे लीडरान सो कार्ड अपने आप को बहुत कुछ कहते हैं कि हमने ये इससे पहले कुछ भी नहीं हुआ मैं अब कहता हूं कि अब जो थोड़ा बहुत काम होना शुरू हो गया तो ये टांगे खींचना क्यों टांगे खींचनी शुरू कर दिए हैं कि उनकी उनकी अपना रोजगार या उनका अपना जो बनी बनाई चीजें उस, उस पर फर्क पड़ रहा है ये वो लोग हैं इस वजह से उनके अंदर खासा आ, फिर एक हल आ गई है तो बड़ा लेनी आओ आप मेरे साथ रहा ले रहे